खांसी का घरेलू इलाज। नंबर 1 शहद। 2 चम्मच शहद में 1 चम्मच नींबू या अदरक का रस मिलाकर दिन में 2 से 3 बार पिए। नंबर 2 अदरक। पानी में 3 चम्मच बारीक कटा अदरक और 1 चम्मच सूखा पुदीना डालकर उबले, ठंडा होने के बाद इसमें शहद मिलाएं। अब इस मिश्रण को रोज 1 चम्मच पिए। नंबर 3 काली मिर्च। 1 कप गर्म पानी में 1 चम्मच काली मिर्च पाउडर और 2 चम्मच शहद मिलाएं। रोज 1 से 2 बार इस चाय को पिए।